कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड की अपेक्षा इतनी खतरनाक गैस क्यों है? आइए जानते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड शरीर में हीमोग्लोबिन से क्रिया कर कार्बोक्सिल हीमोग्लोबिन बनाती है, जो शरीर में ऑक्सीजन के परिवहन को रोक देता है। परिणाम स्वरूप शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। कार्बन मोनोऑक्साइड के वायु में 100 ppm सांद्रण पर शरीर में चक्कर आना, उल्टी आना होने लगता है। अधिक सांद्रण पर कार्बन मोनोऑक्साइड प्राण घातक गैस बन जाती है, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड वायु से क्रिया नहीं करती है, इसलिए यह कम हानिकारक है। जय हिंद।